क्या आप जानते हैं, जब कोई इंसान छींकता है तो उसकी नाक से हवा करीब 160 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से निकलती है। इतनी तेज स्पीड में छींकना होता है कि आंखें खुली रखना लगभग नामुमकिन हो जाता है और एक छींक से हवा में फैल सकते हैं 1 लाख से ज्यादा कीटाणु, जो करीब 8 मीटर दूर तक जा सकते हैं। इसलिए छींक कोई छोटी बात नहीं, ये एक मिनी जेर्म बम है। ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करो फैक्टबाज यूट्यूब चैनल को।